नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल लक्ष्य सेंटर में। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं जीके के बारे में। आपको पता ही है 9 से 10 के बीच में हम जीके लेकर आते हैं आपके लिए प्रतिदिन रेलवे के लिए। तो चलिए, पहला क्वेश्चन है आपके सामने। शरीर के किस भाग में हाइपोथैलेमस होता है? अग्नाशय में होता है। मानव शरीर में सबसे बड़ी धमनी है, उसका नाम क्या है? महाधमनी। इसके बाद अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, सौर प्रणाली में सबसे बड़ा प्राकृतिक उपग्रह, सबसे प्राकृतिक है ये उपग्रह गैनीमेड। गुरुत्वाकर्षण के ब्रह्मांडीय नियम के आविष्कारक है न्यूटन। ये क्वेश्चन आप 9-10 से ही जानते हैं। हर क्रिया के समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है, यह है न्यूटन के गति के तीसरे नियम यानी कि तृतीय नियम। वैज्ञानिकों द्वारा बोसोन की खोज की गई। बोसोन की खोज की गई किसमें की गई? स्टैनफोर्ड पार्टिकल एक्सीलरेटर में। H2O को आमतौर पे जाना जाता है पानी। आपको पता ही है पानी का जो सूत्र है वो H2 है। और अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। सूर्य को प्रमुख रूप से ऊर्जा किस प्रक्रिया से मिलती है? संलयन से। क्रायोजेनिक इंजन जो होते हैं, इंजनों का अनुप्रयोग कहाँ किया जाता है? रॉकेट टेक्नोलॉजी। सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह है शुक्र। सबसे गर्म ग्रह है शुक्र। और देखिए, ये क्वेश्चन हम पहले वाले वीडियो में भी आप हम दिए हैं, वो आप देखे होंगे। तो ये कितना बार रिपीट हो चुका है आप इसको देखकर पता कर सकते हैं। मानव रक्त का जो रंग है वो लाल क्यों होता है? हीमोग्लोबिन के कारण। और हमारा अगर जो पिछला वीडियो अगर जो आप देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है उनका, वो भी आप जाकर देख सकते हैं। लाल ग्रह कहा जाता है मंगल को। वायुमंडल में सर्वाधिक प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाली जो गैस है वो है नाइट्रोजन। सबसे अधिक गैस पाई जाती है नाइट्रोजन। कोशिका झिल्ली पाई जाती है पादप एवं पशु कोशिका दोनों में। अनुवंशिकता की इकाई है जीन। अनुवंशिकता की इकाई है जीन। अनुवंशिकता के नियम की खोज की थी मेंडल ने, ग्रेगरी मेंडल ने। रक्त में लौह की कमी को कहते हैं एनीमिया। निकट दृष्टि दोष दूर करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? निकट दृष्टि दोष अवतल। 3 डिजिट है निकट, तो 4 डिजिट में क्या होता है? अवतल। ये हम आपको ट्रिक बता चुके हैं पहले भी, इसको याद करने का तरीका पहले वाले वीडियो में हम इसको बता चुके हैं। चलिए, डीएनए की संरचना है दोहरी कुंडली। बेकरी में साधारण तथा उपयोग किए जाने वाला बेकिंग सोडा वास्तव में है सोडियम बाई कार्बोनेट। ये पिछली वीडियो में भी क्वेश्चन ही आया था। तो बार बार एक ही क्वेश्चन अगर जो रिपीट होगा तो क्या होगा? आपको अच्छी तरह से बी का तात्पर्य क्या है? बैकुलस। चलिए, यहाँ पे मानव चित्र के समान तापमान वाली जगहों को संयुक्त करने वाली काल्पनिक रेखाओं को कहा जाता है आइसोथर्म। पानी का अधिकतम घनत्व होता है 4 डिग्री सेंटीग्रेड पे। इसमें भी लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं, तो इसको अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। घनत्व होता है 4 डिग्री सेंटीग्रेड अधिकतम घनत्व। पानी की अस्थायी कठोरता दूर की जा सकती है पोटेशियम परमैंगनेट को डालकर। कठोर का मतलब क्या हुआ? आपका D2O जो होता है, H2O तो नॉर्मल होता है, D2O जो होता है वो उसका फॉर्मूला है कठोर पानी का। विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक क्या है? चांदी। लोहे का शुद्धतम रूप पिटवा लोहा। पीतल हवा में किस गैस की उपस्थिति के कारण बदरंग हो जाता है? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन की रंग से, ऑक्सीजन की वजह से जो पीतल है वो उसका रंग चेंज हो जाता है। ठोस से सीधे वाष्प अवस्था में पदार्थ के रूपांतरण को कहा जाता है, इसको क्या कहा जाता है? उदात्तीकरण। उदात्तीकरण।
और अगला क्वेश्चन है आपके सामने, 1 माइक्रोन बराबर होता है मिलीमीटर का 1000वां हिस्सा। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि की पिच का फ्रीक्वेंसी को मापने का इकाई क्या है? डेसिबल। बार किसकी इकाई है? वायुमंडलीय दाब की। बहुत ऐसे क्वेश्चन हैं दोस्तों जो दोबारा तिबारा चौथी बार तक रिपीट हो रहे हैं। इसमें हम, ये आपका है नवा वीडियो है ये, तो जिसमें आप बहुत सारे क्वेश्चन जो है आप देखेंगे बार बार रिपीट हो रहा है, तो ये रिपीटेड क्वेश्चन भी है, तो अच्छी तरह से देखिए सबको। और चिकित्सा रोगियों की जांच में करते हैं किसका प्रयोग? ये है स्टेथोस्कोप। मलेरिया संबंधित है, जोर से। रक्त शर्करा स्तर को नियंत्रित करने वाला हार्मोन है इंसुलिन। मछली शोषण करती हैं, कहाँ से करती हैं? वो गलफों से शोषण करती हैं। कवक से प्राप्त उपयोगी उत्पाद क्या है? पेनिसिलिन। शरीर में श्वेत रक्त कणों का मुख्य कार्य क्या है? रोगों के विरुद्ध शरीर का रक्षा करना या रक्षण कर सकते हैं। किसी वृक्ष की आयु किस प्रकार मालूम की जाती है? वार्षिक वलयों के द्वारा। ये वलय क्या होता है आपको बता देते हैं। वलय होता है एक, अगर जो कोई ट्री है उसको देखिएगा, अगर जो तने को, तो काटने पे इस तरह एक रिंग की तरह बना होता है। इसी को काउंट कर कर हम पौधों की उम्र का पता लगाते हैं। शरीर के किस अंग में आयोडीन संचित रहता है? थायराइड ग्रंथि में। किसकी परत बनने के कारण चांदी बदरंग हो जाता है? सल्फाइड परत। तो वीडियो जरा हम स्लो कर रहे हैं क्योंकि आप अच्छी तरह से इसको याद कर लीजिए। किस शर्करा की यथेष्ट मात्रा रक्त में विद्यमान रहता है? ग्लूकोज। सूर्य प्रकाश से शरीर को कौन सी विटामिन मिलती है? विटामिन डी। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। अगर जो ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन